हेलो गाइस मेरी फैमिली और मेरे फ्रेंड्स पूछ रहे हैं तो दिल्ली कब आएगा वापस पंजाब से। अब आप एक बार इस वेदर को देखना और आप मुझे बताना आपका मन चाहेगा ऐसे वेदर को छोड़कर दिल्ली जाना जब तक आपके पास वर्क फ्रॉम होम का सिनेरियो अवेलेबल है। एक बार इस वीडियो को जरूर चेकआउट करना।